ધરપકડ પણ કરી પરંતુ પોલીસ કર્મચારીને સરકાર દર મહિને હજારો રૂપિયા પગાર ચૂકવે છે અને તે ચોરીના ગુનોમાં સંડોવાય ત્યારે સ્વાભાવિક છે તે ચર્ચાનો મુદ્દો પણ બને આ વેજલપુર પોલીસ સ્ટેશનમાં જે પ્રકારે ચોરીની ઘટનાનો ગુનો દાખલ થયો હતો આ મામલે ડીસીપી આ ચોરીની ઘટનાને લઈને ખુલાસા કર્યા છે કમ્પ્લેનન્ટ ઇમરાન અલ્લાહ રખાભાઈ મોહમ્મદભાઈ મીનપરા થે એ ડાઉને યહાં चूहापुरा एहसान पार्क सोनल चार रास्ता के पास जर्मन टीएमटी कर, सरिया करके जो कंपनी है उसका माल पड़ा था तो वहाँ पर से जो माल था वो ट्रेलर में से उतारा हुआ था और दूसरे बोलेरो पिकअप में भरा जा रहा था तो ये सूचना पुलिस को मिली और पुलिस ने तुरंत ही कार्रवाई करते हुए वहाँ अपनी टीम डिस्पैच करी और इस कार्रवाई में तीन बोलेरो पिकअप एक आई ट्वेंटी और चार इस, चार मानसों को अपने अरेस्ट किया गया है जो अरेस्ट करना है उसमें एक अपना मुस्तफ़ा खान सरदार खान है जो कि पुलिस अहमदाबाद पुलिस में है जोन टू एलसीबी में पुलिस कांस्टेबल है और बाकी राम लखन तोमर राजकुमार सिंह सिकरवर अविनाश सिंह रजावर और अभिषेक वर्मा करके इन चार लोगों को अरेस्ट किया गया है इसमें से जो अपना मुस्तक मुस्तफ़ा खान है वो मैनेज करवा रहा था और बाकी जो बोलेरो पिकअप थी तीन उनके ड्राइवर और एक मजदूर है इसमें जो बोलेरो पिकअप में जो मुद्दा माल भरा जा रहा था वो लगभग ढाई लाख रुपए के आसपास का था तो टोटल तीन बोलेरो पिकअप ढाई लाख का मुद्दामल साथे और एक आई ट्वेंटी गाड़ी साथे टोटल ग्यारह लाख का मुद्दाम पुलिस ने अभी अर, अभी कब्जे में लिया है मोडस ऑफ में अभी तक की तपास में ऐसा पता चला है कि जो कंपनी के जो ट्रेलर जाते थे उसमें से थोड़ा थोड़ा कटिंग करके माल उतारते थे और बीच बाद में ये किसी दूसरे को सेल कर देते थे तो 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 ये अभी तपास में चल जारी है जानना है कि पहले भी कुछ ऐसा हुआ है कि नहीं और इसका क्या एग्जैक्ट रोल है बीच के मैनेजर की तरह है कि आगे क्या है ये सब अभी तपास में चल रहा सॉरी? ये अभी अभी हम जाएंगे लेंगे उसके बाद पता चलेगा पूरा अभी ये जानना बाकी एक ड्राइवर का नाम सामने आया है उसके तो पुलिस उसके ऊपर तो तो है अभी ढूंढ रही है और सभी का रोल इसमें हो सकता है इसमें पुलिस सभी एंगल में में तपास तपास कर रही है। है से पुलिस खाता है ये चल रहा किया है और के इसकी पूरी है। समाचार नहीं वैष्णव तेन जे